ठीक है, इसकी लाइट काम कर देगी। हाँ, इधर से थोड़ा लेंगे तो इधर से और सही आता है थोड़ा। हाँ, सबके चेहरे पे लाइट मार का वीडियो बना दी। इसमें डाल दो, फेस पैक वाला देखा था हैं? हाँ। अच्छा, लाइट चला। ब्लॉग में ओ व्लॉग बनाना शुरू कर दिया मैंने। बाहर शिवा तूने खाना डलवाया। हाँ जी, हाँ जी, उसी हमारे पूरा सेट लेकर तुम क्या सोचते हैं? वही प्यारी थे और पूरा काम उसमें मिल जाएगा मेरा मेरा फोन ले साथ हो जो मेरे, किस बात की कमी है। साथ हो जो मेरे, किस बात की कमी है। बहुत बहुत शुक्रिया सबका यहाँ पहुँचने के लिए। बहुत ही सुंदर समा है। और ये समा किस लिए, सिमरन जो कि बाहर पढ़ने गई हुई थी, अभी लौटी है और सब उसके उपलक्ष्य में इकट्ठे हुए हैं। बहुत ही सुंदर, ब्यूटीफुल। और उसके मामा जी ने उसके बाद देखना कि क्या क्या होता है। ये तो क्योंकि सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए भगवान का शुक्रिया किया था, लेकिन उसके बाद अभी 2-3 भाई साहब 2-3 पेश करेंगे जो भी किसी हंसी मांगी है एक हल्की सी मेरे लब ने, हंसी मांगी है सामने तुझको बिठा कर तेरा सी। वेलकम करें क्योंकि वो बहुत अच्छी सिंगर है इस छोटी सी एज में। शी इज स्वीट 18 ओनली, नॉट 16, स्वीट। फिर दोबारा बर्तन धुलवाएंगे। तेरे जूते पहन मौसी जी तो ना कैमरामैन बनी हुई है, जैसे शादियों में वो एंट्रेंस पे खड़ा रहता है, देखते हैं ना कौन। नहीं अभी भी देखा के ठीक हो रही है और रोज 3 बार मैं पूछ रही थी फिर ये जाना तो इतना पता